6315 ZCU30 के साथ 42 डाउन कराक्रम एक्सप्रेस का शटल फैसलाबाद के लिए रवाना हो रहा है। अल्लाह की ईमान में ये मुसाफिरों को फैसलाबाद में कराक्रम के रेक में बिठाएगा और जो कराक्रम से सवारियाँ आई हुई हैं वो इस रेक में बिठा के लाहौर ले आएगा और कराक्रम एक्सप्रेस राइट टाइम रहेगी। वाह, ये अच्छा काम किया रेल ने। सुपर डीलक्स पिंडी रेल कार के साथ लगा दी और ये नारोवाल का रेक लगा दिया जो शाम को आगे 209 बन के नारोवाल जाएगा।